भाई साहब यहाँ पे बारिश बहुत ज़्यादा हो रहा है। मशीन में गैस भी ख़त्म हो गया, गर्मी भी बहुत हो रहा है, इसीलिए बारिश चालू है अभी। और मशीन भी चालू है, इधर देखिए। ये देखिए कंक्रीट चालू है। बारिश की वजह से सही से दिखाई नहीं पड़ रहा। वीडियो 1 मिनट।